हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अभी तक भी जो है काफ़ी सारे लोगों को जो है फेसबुक में ये प्रॉब्लम आ रही है कि किसी को जो है स्टोरी में साउंड की आवाज़ नहीं आ रही, म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही। तो किसी को जो है म्यूजिक स्टोरी देखते हैं तो उसमें म्यूजिक की आवाज़ आ रही है, तो किसी को क्या हो रहा है कि उसमें जो है क्लिक करने के बाद और उसमें जो है यहाँ पर जो वाइट लाइन चलती है ये नहीं चल रही। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम अभी तक भी चल रही है तो इस प्रॉब्लम को मैं लाइव सॉल्यूशन बताने वाला हूँ इस वीडियो में। इस वीडियो के एंड तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है कि ये जो है फेसबुक में सर्वर का एक इश्यू चल रहा है। तो अगर जिसने भी जो है फेसबुक को अपडेट करा उनको ज़्यादातर ये प्रॉब्लम आ रही। तो आपको क्या करना है, इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके और एप्लीकेशन इन्फो में चले जाएंगे और यहाँ पर जाकर स्टोरेज यूज को क्लियर के जो इसका मैनेज स्पेस कर दीजिए और इसको कर दीजिए फोर्स स्टॉप। इसके बाद में ये जो है ओल्ड वर्जन में चला जाएगा। ओल्ड वर्जन में जाने के बाद जैसे आप अपनी फेसबुक आईडी को लॉग आउट करके जैसे लॉगिन करेंगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब अगर काफ़ी सारे लोगों को फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो फिर आपको क्या करना है कि फेसबुक के ऊपर लॉन्ग प्रेस करके ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए। एंड अनइंस्टॉल करने के बाद यहाँ से जैसे क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे तो यहाँ पर जाकर आपको सर्च करना है फेसबुक ओल्ड वर्जन और फेसबुक ओल्ड वर्जन को यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर लीजिए तो भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। दूसरा मेथड क्या है, इसी का दूसरा मेथड ये है कि जो है 24 आवर मतलब मिनिमम जो है 12 आवर हो चुके हैं फेसबुक की इस प्रॉब्लम को, तो फेसबुक में न्यू अपडेट आ चुका होगा। तो आपको या तो अगर आप क्लियर डाटा नहीं करते तो उससे पहले जो है आप इसको अपडेट कर लीजिए तो भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। एंड अगर ऐसे भी प्रॉब्लम फिक्स आउट नहीं होती तो फिर आपको जो है इसकी रिपोर्ट करनी है 3 लाइन में क्लिक करके एंड यहाँ पर हेल्प सपोर्ट में जाके रिपोर्ट ए प्रॉब्लम और कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करके अगर ज़्यादा से ज़्यादा रिपोर्ट करेंगे तो भी जल्दी से प्रॉब्लम को फिक्स आउट किया जाएगा, क्योंकि फेसबुक टीम के पास जो है इस प्रॉब्लम से ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट जाएंगे। तो स्टोरेज में जाके और यहाँ पर आपको लिखना है डियर फेसबुक टीम माई अकाउंट अदर यूजर स्टोरी म्यूजिक साउंड प्रॉब्लम और अपलोड फ्रॉम फोन पे करके उस स्क्रीनशॉट को ऐड करके सेंड कर दीजिए। सेंड करने के बाद अपनी आईडी को लॉग आउट करिए एंड लॉग आउट करके अगेन लॉगिन कर लीजिए, या फिर आपको जो है अपडेट आ गया हो तो अपडेट कर लीजिए। तो इन मेथड को आप ट्राई करिए और अगर आप प्रॉब्लम फिक्स आउट नहीं होती तो इस मेथड को ट्राई करेंगे लाइव सॉल्यूशन के साथ आपकी प्रॉब्लम इजीली फिक्स आउट हो जाएगी। और आप जो है फेसबुक में जो स्टोरी लगाते हैं उसमें जो है आपको जो है फेसबुक में स्टोरी देख रहे हो उसमें जो है म्यूजिक की प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे कि मैं फिर से दिखाता हूँ, मैंने जो है क्लियर डाटा करा, देखते हैं प्रॉब्लम फिक्स आउट हुई नहीं हुई है। तो भाई मेरी प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स आउट हो गई, म्यूजिक की आवाज़ मुझे आने लग गई। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।